हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। पता नहीं क्या हो गया है, मैंने देखा है इंटरनेट पे, पता नहीं क्या हुआ है। कई ब्लॉगर्स की तबीयत ख़राब है। पता नहीं मेरी क्यों ख़राब हो गई। बैठे बैठे देख रही थी कि बहुत सारी औरतें जो ब्लॉगर्स हैं वो बता रही हैं कि आज हमारी तबीयत ख़राब है। इसी तरह आज मेरी भी तबीयत ख़राब है। पता नहीं मैं ब्लॉगर हूँ या नहीं हूँ, लेकिन अपने घर पे तो हूँ ना, तो अपनी दिल की तसल्ली के लिए तो हूँ। तो नाश्ता आज कोई ख़ास बनाया नहीं। वैसे तो मैं व्लॉग स्टार्ट करती हूँ ब्रेकफास्ट से, तो ब्रेकफास्ट आज कोई ख़ास बनाया नहीं। बस वो आज मेरी अम्मी को पता था तबीयत ख़राब है, तो उन्होंने ही बना के तो मुझे आवाज़ दे दी, तो मैं नाश्ता करके चाय लेके आ गई। तो ये देख लें, चाय ठंडी हो रही है, कोई मसला नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, लेकिन चाय तो गर्म ही अच्छी लगती है। तो मैं चाय पीकर फिर आपसे बात करती हूँ। तो चाय मैंने पी ली है, और ये एक मैंने टैबलेट ली बस। और ये जो कि बहुत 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 अच्छा है हर चीज़ के लिए। पिछले व्लॉग में मैंने आपको बताया था कि तबीयत ख़राब थी अम्मी की, तो हम गए थे सूप पीने के लिए, और आज मेरी तबीयत ख़राब हो गई। और इसके साथ ही मैंने सिरप लिया है, जो कि हम सारे यही पीते हैं अक्सर, ऐसी बात कोई हो जाए तो। आप माने या ना माने, मेन बात तो ये है कि नज़र लगती है, और वाकई में लगती है। मेरा काम तो इस वक्त इतना ज़्यादा सेंसिटिव हुआ पड़ा है क्योंकि मैं न्यू यूट्यूबर हूँ। मैंने बात की अपनी अम्मी से, मैंने बताया, मैंने कहा मैंने इस तरह से वीडियोस अपलोड करनी शुरू की थी और मुझे बड़ा अच्छा रिस्पांस मिला। तो उन्होंने कहा कि बेटा कि फितनों का दौर है बहुत ज़्यादा। तो आगे से मेरे हस्बैंड कहते हैं कि ये कौन सा कोई अच्छा काम कर रही है, लेकिन वो काम जो आपके शौक़ के हवाले से हो वो काम अच्छा है और करना चाहिए। तो बस नज़र वाकई लग जाती है। और वो औरतें ब्लॉगर्स जिनका मैंने देखा था कि वो कह रही हैं तबीयत ख़राब है, यकीन करें मैं तो कुछ भी नहीं है। वो तो इतनी ज़्यादा फेम है उनके पास, उन्हें तो नज़र लग सकती है घर बैठे बैठे ही। कुछ भी ना करें, वो कुछ भी ना करें, कहीं ना जाएं, कोई कपड़े शपड़े ना पहने, बस वो सिर्फ बोलती हैं ना, और उनके बोलने के अंदाज़ को नज़र लग जाती है। इतना प्यारा खूबसूरत वो बोलती हैं। और वाकई सच्ची में उन्होंने बताया है कि अगर बोलने का फ़न है इंसान के पास तो वो ये काम कर सकता है। सिर्फ उनके बोलने के अंदाज़ को नज़र लग सकती है। बेशक वो कुछ ना करें, कोई अपना टैलेंट ना दिखाएं, कोई कपड़े ना पहने, कोई खाना ना बनाएं, कुछ ना करें, बाहर ना जाएं, प्रमोशन ना करें, सिर्फ बोलने से नज़र लग सकती है उन्हें। शरी नहीं करो, नहीं करो, ना करो प्लीज़। मामा को दे दो, मामा को दे दो। गुड, दे दो मामा को। शरी मामा को दे दो। आपने खाना खाना है, टाइम हो गया है खाना खा। क्या बात है जेदी बाबे? शरी ये क्या है, ये क्या है? एप्पल। क्या है? एप्पल। ये क्या है? एप्पल। गुड। शरी ये क्या है? एप्पल। बस।
حافظ.